जेडी ड्रीम्स आपके लिए लाया है हेल्थ एंड वेलनेस बाय ब्लिस वेदा कफ सिरप। अब कफ होने से होने वाली परेशानियां जैसे कि बुखार, थकान, सिर दर्द, चिड़चिड़ापन, कमजोरी आदि महसूस होने लगती है, तो अब इस सब से छुटकारा पाने के लिए ब्लिस वेदा कफ सिरप बहुत ही गुणकारी और उपयुक्त है। इसमें मुलठी, तुलसी, वासका, सोमलता, काटाकारी, नवसागर, शुंठी, काली मिर्च, पिपली, खुरासानी, अजवाइन, पुदीना सातव जैसे बहुमूल्य महत्वपूर्ण जड़ी बूटियों का योग्य मात्रा में समावेश किया गया है। इसलिए ही परिपूर्णता नई और पुरानी खांसी, निमोनिया और बुखार आदि में ये उपयोगी है। इस सिरप को दिन में 2 बार 10 से 20 ml सेवन करें। तो आज ही घर लाइए जेडी ड्रीम्स का एक कफ को नष्ट कर देने वाला सिरप ब्लिस वेदा कफ सिरप। तो आज ही संपर्क करें जेडी ड्रीम्स नेटवर्क प्राइवेट लिमिटेड।